तो भाई मैंने अपनी बाइक के लिए कुछ खास बुलाया हुआ है, जो कि है ये। मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये क्या है। तो भाई ये है साइलेंसर कोट, जो कि है टीवीएस की तरफ से। तो अपनी बाइक का साइलेंसर आपको पता है कुछ टाइम बाद फेड हो जाता है, मेरी बाइक का भी हो चुका है। तो ये उसी का कोट है, ये टीवीएस की तरफ से है। मैंने इसको ऑनलाइन बुलाया था, ये मेरे को पड़ा 530 का। तो मैं आपको दिखा देता हूँ मेरी बाइक की हालत क्या है अभी ऐसी कुछ हालत है मेरे साइलेंसर की। पार्ट 2 देखने के लिए मेरे चैनल को फॉलो करने और इस वीडियो को लाइक कर दें।